अगला उपाय है बेबी विक्स। अगर आपका बेबी 3 महीने से बड़ा है तो आप उस पर बेबी विक्स का इस्तेमाल कर सकती हैं। जब बेबी सो रहा हो तब आप उसके पैर के तलवे में बेबी विक्स को लगा दें और उसे सॉक्स पहनाकर सुला दें। अगर बेबी 6 महीने से बड़ा है तो ये बेबी विक्स आप उसके छाती पे, उसके बैक पे और उसके पैर के तलवे में भी लगा दें और बेबी को अच्छे से कपड़े से कवर करके उसको सुला दें। इससे बेबी को गर्माहट मिलती है और बेबी को सर्दी जुकाम से काफी राहत मिलती है।